Good morning, dear students. Welcome to the online classes. A chapter 7 is going on, that is Introduction to Algebra. Now, yesterday we have studied that algebraic terms are classified into four categories. Okay, the first one is a monomial, the second one is a binomial, the third one is a trinomial, and the fourth one is the polynomial. Okay, yesterday when I asked a question, okay, then name the categories in which the algebraic terms are classified, then many of you have answered minimal. It's not minimal, it's monomial. Monomial, binomial, trinomial, and polynomial. Now, let us discuss these categories in detail today. Now, the first one is a monomial. So, mono. Mono means one. Aise yaad rakhna hai. So, what is a monomial? The expression having only one term is called monomial. Aisa expression jisme sirf ek term hota hai, that expression is called monomial. Mono means one. So, for example, 5x, यहाँ पे एक ही टर्म दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको कोई प्लस या माइनस साइन नहीं दिख रहा, जिससे कि आपके जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है उसमें जो सारे टर्म्स हैं, जो कॉन्स्टेंट्स हैं, जो वेरिएबल्स हैं, वो सेपरेट हो रहे हैं. यहाँ पे सिर्फ आपको सिर्फ 5x दिख रहा है, ठीक है. हियर 7xy, 9xyz, 30, 60, सिर्फ एक ही एक टर्म है. सो ये सारे के सारे कैसे हो गए? Monomial. Okay? Now, the second is binomial. See here, the expressions having two terms are called binomial. See, aisa expression jisme two terms hote hain, that is called binomial. Bi means two. So, binomial, aisa expression jisme two terms hote hain. Now, see here, example, y plus z. So, plus sign se separate ho rahe hain, toh ek term ye ho gaya, और एक टर्म ये हो गया. दैट मींस कितने टर्म हो गए? टू टर्म्स हो गए, ठीक है. तो y प्लस z इज अ बाइनोमियल. नाउ सी हियर, 7a प्लस 3b, 3b प्लस साइन इज सेपरेटिंग 7a एंड 3b. तो ये एक टर्म है, ये एक टर्म है, तो हाउ मेनी टर्म्स आर देयर? टू टर्म्स आर देयर. सो दिस एक्सप्रेशन इज व्हाट? दिस एक्सप्रेशन इज बाइनोमियल. नाउ 9xy माइनस 7yz, सी ये माइनस साइन इज सेपरेटिंग, ठीक है, 9xy है, 7yz. तो एक ये टर्म हो गया, एक ये टर्म हो गया, टोटल कितने टर्म्स हो गए? टू टर्म्स हो गए. सो दिस एक्सप्रेशन इज कॉल्ड बाइनोमियल. ओके, नाउ ट्राइनोमियल. ट्राई मींस थ्री. तो अब ट्राइनोमियल मींस ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कितने टर्म्स होंगे? थ्री टर्म्स होंगे. सो एग्जाम्पल, ए प्लस बी प्लस सी. सी प्लस साइन सेपरेट कर रहा है, तो एक टर्म ये हो गया, एक टर्म ये हो गया, और एक टर्म ये हो गया. सो टोटल हाउ मेनी टर्म्स आर देयर? थ्री टर्म्स. सो दिस एक्सप्रेशन इज कॉल्ड ट्राइनोमियल. नाउ सी हियर, 4x प्लस 7y माइनस 9z. प्लस और माइनस साइन सबको सेपरेट कर रहे हैं, तो एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, और एक टर्म ये है. तो कितने टर्म्स हो गए? थ्री टर्म्स. सो दिस एक्सप्रेशन इज कॉल्ड ट्राइनोमियल. ओके डियर स्टूडेंट्स, नाउ डियर स्टूडेंट्स, after trinomial, the next comes the polynomial. So, poly means many. So, what is a polynomial? It's an expression which contains many terms. The expression having many terms are called polynomial. Poly ka matlab kya hota hai? Many, bahut saare. Theek hai? So, the expression having many terms are called polynomial. Now, let us see an example here. 7a प्लस 9b माइनस 10c प्लस 4d माइनस 7d. यहाँ पे प्लस और माइनस साइन सबको सेपरेट करें, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे टर्म हैं. 7a, 9b, 10c, 4d, 7d, ये सारे के सारे टर्म हैं. तो ये कितने सारे हैं? 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है. तो ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें बहुत सारे टर्म्स होंगे वो कहलाएगा आपका पॉलीनोमियल. ओके, नाउ फैक्टर. What is a factor? Each number of a term is called factor. किसी भी टर्म के सारे numbers उसके factor होते हैं, ठीक है. Now see here an example, 5a. You know 5a is a term, ठीक है. Now see factors क्या हो जाएंगे? 5a. The factors are 5 and a. एक factor 5 हो जाएगा और एक factor a हो जाएगा. Understood? Now next is 7b square. Factors are 7b and b. Why we have written b two times? Okay, b to the power 2. Okay, while
explaining the chapter 2, I have explained you the exponents, or you can say power. ठीक है, तो b to the power 2, that means जितनी power उतनी बार हम, जितनी power होती है उतनी बार हम multiply करते हैं, so b into b. ठीक है, और आगे 7 भी लगा हुआ है. ठीक है, 7b square. ठीक है, तो 7 into b into b. इसे अगर हम ओपन करके लिखेंगे तो हम इस तरह से लिखेंगे. ठीक है, सो दैट इज व्हाई बी स्क्वायर है, इस वजह से इसके फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, 7b एंड b. आपको ऐसे लिखना नहीं है, जस्ट फॉर द एक्सप्लेनेशन. ये मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए समझा रही हूँ, बस मैंने ये एक्सप्लेन करने के लिए राइट किया है, ऐसे राइट नहीं करना है. ठीक है, 7b square. सो फैक्टर्स आर 7b एंड b. वाई? बिकॉज बी की पावर कितनी है, 2, so it will be b into b. ठीक है, 9ab, तो फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, 9a एंड b. ठीक है, ये सभी क्या हो गए, फैक्टर्स हो गए. अंडरस्टूड ऑल ऑफ? नाउ डियर स्टूडेंट्स, लेट अस सी द नेक्स्ट टॉपिक, लाइक एंड अनलाइक टर्म्स. टू और मोर टर्म्स हैविंग सेम एलजेब्रिक फैक्टर्स आर कॉल्ड लाइक टर्म. दो या दो से ज्यादा टर्म्स जिनका सेम एलजेब्रिक फैक्टर्स हो वो लाइक टर्म्स होते हैं, एंड टू और मोर टर्म्स हैविंग डिफरेंट फैक्टर्स आर कॉल्ड अनलाइक टर्म्स. और जिनके डिफरेंट फैक्टर्स होते हैं जिन टर्म्स के, ठीक है, वो आपके अनलाइक टर्म्स होते हैं. नाउ दिस इज, लेट अस सी एन एग्जांपल हियर. देयर इज एन एक्सप्रेशन, 7xy प्लस 2xy square. y square, that means y to the power 2. y की पावर 2 है यहाँ पे, तो हम इसे क्या रीड करेंगे, y square. पावर 2 क्या होता है, square. Okay? So 2xy square minus x square y, क्योंकि x की पावर यहाँ पे 2 है. So x square y plus 5y minus 8yx plus 12yx square. Why? Because x की पावर 2 है. Minus 10xy, ये एक expression है. Minus और plus sign सभी को सेपरेट कर रहे हैं, तो ये सब क्या हो गए, 7xy, 2xy square, x square y, 5y, 8yx, 12yx square, 10xy, सारे के सारे टर्म्स हो गए ना. सही है. अब लाइक टर्म्स कौन है और अनलाइक टर्म्स कौन है, तो लाइक टर्म्स के लिए बेसिकली आपको क्या देखना है, आपको वेरिएबल्स देखने हैं. ठीक है, सबसे पहले आप देखो xy, क्या ऐसा और कोई टर्म है जहां आपको xy दिखे. ठीक है ना, सी xy, ना सी है yx, xy and yx are same. ठीक है, same है. So 8yx minus 8yx, then यहां पे दिख रहा है आपको xy. So that is why 7xy minus 8yx and minus 10xy are the like terms. Like terms क्यों है, क्योंकि इसमें factors कौन है, x और y. Basically आप variables देखो. ठीक है, now अब एक्स वाई स्क्वायर, क्या एक्स वाई स्क्वायर आपको कहीं और दिख रहा है, नहीं ना. एक्स स्क्वायर वाई, सी हियर, एक्स स्क्वायर वाई कहीं और दिख रहा है आपको, यहां पे एक्स स्क्वायर वाई, अगेन एक्स स्क्वायर वाई और वाई एक्स स्क्वायर इज जस्ट सेम. ठीक है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई वाई, सिंपली मल्टीप्लीकेशन. मैंने बताया था मल्टीप्लीकेशन, आप 5 को 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हो या फिर 2 को 5 से मल्टीप्लाई कर रहे हो, जस्ट द सेम थिंग. दैट इज यहाँ पे भी है एक्स स्क्वायर वाई या वाई एक्स स्क्वायर, जस्ट सेम. सो माइनस एक्स स्क्वायर वाई एंड 12yx square आर द लाइक टर्म्स, क्योंकि दोनों ही जगह फैक्टर्स कौन कौन से हैं, यहाँ पे भी एक्स एक्स वाई फैक्टर्स है और यहाँ पे भी वाई एक्स एंड एक्स, यहाँ पे भी फैक्टर है. तो दीज आर द लाइक टर्म्स, और जो बाकी के बचे वो आपके अनलाइक टर्म्स हो गए, जैसे 2xy square, 5y एंड बस 2xy square एंड 5y, ये आपके अनलाइक टर्म्स हो गए. अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू?